मुबारक हो। बाइक इसने स्टार्ट कर दिया है। 20 साल पुराना 20 साल पुराना बाइक। आज बंदे हो रहे गंजे। आज भी एक गंजा सुबह सुबह, ये देखो क्या बढ़िया गंजे। 2 बंदे आज ओहो, ये आग तो अभी भी फैलती जा रही है। इधर देखो नीचे जंगल में कितनी बड़ी आग लगी हुई है, बहुत ज़्यादा बड़ी है। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। और आज दिन की शुरुआत भी बगीचे से हो रही है, एकदम मस्त। और सामने देखो, अब सुबह मतलब सुबह ही आ गए थे हम लोग, अभी अभी पहुंच रहे हैं। धूप भी लग रही है, हम भी पहुंचे। और बड़ा खूबसूरत सा नज़ारा है। ये देखो नीचे ऊपर सारे में फ्लोरिंग बहुत अच्छी हो गई है, ये देखो। और हम लोग आए हुए स्प्रे करने, मैं और मम्मी। तो अभी फ़िलहाल करते हैं तैयारी फटाफट से स्प्रे करने की, क्योंकि टाइम बहुत हो गया है। तो थोड़ी देर लगेगी हम लोगों को सेटअप बनाने में, दवाई वगैरह मिलानी है, उसके बाद करनी है स्प्रे। ये अपना खेत आगे, तो फ़िलहाल मैं फटाफट से कर लेता हूँ, मतलब ये दवाइयाँ मिक्स कर लेता हूँ पानी में ड्रम के अंदर, और मशीन वगैरह कर देते स्टार्ट। पाइप की लाइन बिछा देते हैं, फिर मिलते हैं आपसे, क्योंकि अभी ना फ़िलहाल लेट हो रही है हम लोगों को, जल्दी जल्दी करना। गाइस, तो 1 घंटे के अंदर अंदर हमारे काम निपट चुके हैं सारे। और हमने मशीन वगैरह सारा ही पैक कर लिया है। फ्लोरिंग देखो आप, बड़ी मस्त हुई है। तो अभी फ़िलहाल निकलते घर को, बस अभी फ़िलहाल इतना ही। ये देखो गाँव पर पत्तों, फूल और पत्तों के बीच दिख नहीं रहा है चिड़िया। तो निकलता हूँ यार, पहले फिर नहा धो के फ्रेश होके तभी मिलूँगा बाप। मैं हो चुका हूँ नहा धो के एकदम फ्रेश, क्योंकि स्प्रे करके ना दवाइयाँ पड़ गई थी। तो अभी फ़िलहाल ओके हो गया हूँ नहा धो के। अब मुझे थोड़े से काम हैं। और ये देखो क्या बड़ा पक्षी उड़ रहा है, नहीं दिख रहा होगा आपको, ये देखो बहुत ही बड़ा ईगल है ये, ईगल। और ऐसा कुछ सीन। अभी फ़िलहाल मुझे क्या क्या काम है, अभी नानू की हेल्प करनी है, और जो दवाई बची हुई है वो इधर इधर इन डब्बों में भरनी है। फिर देखते हैं नेक्स्ट टारगेट क्या बनता है अपना, कॉल कूल आते हैं क्या होता है, सारे करेंगे। और अभी फ़िलहाल ये कर देता हूँ, पहले निपटा देता हूँ अपना काम। गाइस, तो वक्त गर्मियों का है। चामला लग गया और बंदे हो रहे गंजे। आज भी एक गंजा सुबह सुबह, ये देखो क्या बढ़िया गंजे। 2 बंदे आज 2 बंदे। टोपी उतार जरा। ना करवा देगा दाढ़ी। नहीं नहीं, तेरी दाढ़ियाँ ठीक है। आते साहब की खोपड़ी। वाह, ये देखो क्या गंजे हुए हैं। कान थोड़ी लगा हैं कान में भी तेल के हल्के। बस हो गए बंदे गंजे गर्मियों के लिए। अब बढ़िया कटेंगे दिन, नहीं? हाँ, अब जो है ठंडी छाया बैठने का। अभी हम लोग आए हैं बाइक बनाने, जो कि 20 साल पुराना बाइक है ये देखो आप। और इस बाइक की इतनी खतरनाक माइलेज है ना, ये कावासाकी साइलेंसर पे भी लिखा हुआ है गोले। ये बना रहा है अभी क्लच, इसका क्लच टूटा हुआ है ना। और क्या क्या दिक्कत है भाई, हैं? दिक्कतें बता दो रहा इसमें। क्लच ही क्लच है। ऊपर को थोड़ा ना, ये वायर से गोले के अंदर आ जाती है। रुक जा, मैं दबाता हूँ। ये बाइक बन जाएगी, पुराने टाइम की बाइक का मैं आप लोगों को, ये देखो सामने 20 साल पहले ऐसी बाइक आती थी पूरा। अब तो डिजिटल आता है, इसको क्या बोलते हैं? किसको? ये नहीं डिजिटल है ना,
हाँ डिजिटल मीटर। नहीं डिजिटल है ये भी। नहीं तो ये कहाँ से डिजिटल अब है? तो दूसरे आते हैं ना वो लिखे लिखे। ये इसका स्पीडोमीटर फलाना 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 मीटर। वाह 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 क्या बाइक है यार। लगती नहीं है ये 20 साल पुरानी बाइक है ना। लगती है ऐसे जैसे अभी अभी क्यों। हाँ बिल्कुल है, नहीं ठुकी बजी नहीं है, सिर्फ क्लच टूटा हुआ है इसका, जो कि गोलू थोड़ी ही देर में ओके करके इसको चलने लायक तो बना ही देगा। थोड़े टायर में पुराने हो गए इसके टायर, यहाँ पे इसमें दिक्कत है या थोड़ी सी। मुबारक हो बाइक इसने स्टार्ट कर दिया है। 20 साल पुराना 20 साल पुराना बाइक आज स्टार्ट हो चुका है। वाह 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 वाह। वो हॉर्न भी है। और भी है, ये देख कैसे हिल रही है। बाइक रेडी। वाह यार गोले, मैकेनिक तो तू बड़ा खतरनाक है। मैं आ गया था घर पे और भूख लगी हुई थी जोर की, तो मैंने फटाफट से खाना वगैरह खा के अभी हो चुका हूँ फ्री। तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि क्या करूँ, तेलगा जाऊँ या सो जाऊँ। तो मुझे लग रहा है तेलगा जाना ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा, नहीं सोना तो रात को भी सोना ही है। तो फिलहाल लंच वगैरह हो चुका है कंप्लीट, अब निकलते तेलगा की तरफ। अभी निकलूँगा क्योंकि कपड़े वगैरह मोटे पहनने पड़ेंगे और मौसम भी बाहर ख़राब होने लग गया है। तो अभी फ़िलहाल पहले मतलब कपड़े पहन लेता हूँ, फिर देखता हूँ क्या बनता है। गाइस तो कपड़े पहन लिए मोटे मोटे, अब शाम तक कोई टेंशन नहीं है ठंड वगैरह लगने की और घर वापस आने की। तो सबसे मेन रीज़न तो यही था, क्योंकि फिर अगर शाम के टाइम ठंड लगने लगेगी फिर जैकेट पहनो वो सारी चीज़ें, तो इस वजह से मैं पहले ही रखता हूँ निपटा के। और यहाँ देखो गाइज, इसे कहते हैं 60-70% फ्लोरिंग इनमें हो चुकी है। ये देखो क्या बढ़िया रोड साइड में एकदम मस्त। और अभी फ़िलहाल अपन निकलेंगे बाहर को तेलगा की तरफ। तेलगा जाता हूँ, देखता हूँ अपने सेबों की हालत कैसी है, कैसी फ्लोरिंग हो रही है। तो अभी निकलते हैं गांव से। बिल्कुल सुनसान है गांव में। मौसम सुबह एकदम साफ़ रहता है, शाम के टाइम ख़राब हो जाता है, बादल आ जाते हैं ठीक ठाक घने घने से बादल। तो बस अभी यहाँ से निकलता हूँ फटाफट से। ये सुबह से मिल रहे हैं मैकेनिक। अभी एक मैकेनिक यहाँ है जो YouTube से देख के बनाएगा गाड़ी। तो मैं वापस आऊँगा जब तेलगा से भाई जी, गाड़ी बना देंगे तब तक आप। हाँ आपको पानी मिलूंगा मैं और ये इसने गाड़ी खोली हुई है, YouTube में देख रहा है इसकी गाड़ी बंद हो रही है। क्या नहीं हो रहा, दिखा जरा मेरे YouTube में भी दिखा क्या दिक्कत है। अरे इसकी ना अभी तो नहीं देगी ना, जब हाँ। चलेगी थोड़ी इंजन लाइट दे रही है। अभी सेल्फ उठा रही है। जो ये वाली लाइट है ना, ये वाली लाइट आती है इधर आओ। हाँ। ये वाली लाइट आ रही है। अच्छा हाँ तो मैं बोल रहा हूँ अभी सेल्फ नहीं उठा रही है, क्या दिक्कत है। नहीं सेल्फ की तो इसकी हो गई है ना। अच्छा बोलते हैं उसको अपने ठीक है वो आप सिम बना के रखियो। तो मैं हो चुका हूँ तेलगा में एंटर और ये देखो फ्लोरिंग क्या बढ़िया हो चुकी है सारे में। और वहाँ आगे है गाइस हमारा बगीचा। ये जो हवेली है ना, ये वाली, ये अपनी हवेली है जो यहीं से नज़र आ रही है। तो फ्लोरिंग यहाँ पे ठीक हुई है लगभग। अभी मैं पहुँच जाता हूँ अपने बगीचे और अपने से भी देखते हैं कैसी है। और उनकी तो अच्छी फ्लावरिंग हुई है। ओ माय गॉड, जंगल में आग लगी हुई है। ये देखो कितनी बड़ी आग लगी हुई है, पूरे जंगल में धुआं फैला हुआ है। पता नहीं कौन जंगल में आग लगा देते हैं। चलो जिसने लगाई उसने लगाई, क्या कर सकते हैं। और सामने की पहाड़ियाँ, बचपन में हम ऐसी सीनरियाँ बनाते थे ड्राइंग बुक में, और अभी ऐसी पहाड़ियाँ यहाँ पे भी देखने को मिल रही है। तो मैं आ चुका हूँ अपने बगीचे में और यहाँ पे ना
जिस हिसाब की फ्लोरिंग होनी चाहिए थी उस हिसाब से तो फ्लोरिंग है ही नहीं। यहाँ हल्की हल्की फ्लोरिंग है, ये देखो, बिल्कुल कम कम है, बहुत ही कम है। पता नहीं क्या चक्कर हो गया इनमें ना, पत्ते जल्दी आ गए थे, शायद यही रीज़न हो सकता है। बाकी तो क्या रीज़न होगा, सारे में कम कम है जितने भी पौधे हैं। एक में भी ऐसा नहीं है कि जिसमें ज़्यादा फ्लोरिंग हुई हो। तो बहुत ही कम फ्लोरिंग हुई है इस बार। इस बार मेरे को लगता है यहाँ पे दाने बहुत कम होंगे। ये देखो चारों तरफ बड़ा दुखी करने वाला सीन है ये तो। मेरे को बड़ी मतलब ऐसे मैं जिस एक्साइटमेंट से आ रहा था ना कि फ्लोरिंग बहुत ज़बरदस्त होने वाली है, पर उस हिसाब से नहीं है। इसमें थोड़ी सी है कि हाँ कह सकते हैं कि इसमें फ्लोरिंग हुई है। बाकी तो देखो तो इनको ये तो कुछ ज़्यादा ही खाली है। इसमें तो 10 फूल भी नहीं है गिन के। तो ऐसे सी कुछ स्टोरी है यहाँ की। और मौसम इस टाइम पे इतना ख़राब हो चुका है ना, ये देखो पूरा बारिश वाला माहौल बन चुका है। और अब देखते हैं फ्लोरिंग इधर को कैसी हो रही है। इधर को फ्लोरिंग तो अच्छी हो रही है पर हवाएं बहुत तेज़ चल रही है यहाँ पे। फूली फूल सेब के फूल जहाँ तक आप देख सकते हैं वहाँ तक फूली फूल। वाह वाह वाह। यहाँ पे हवा बहुत तेज़ चलती है तो इस चक्कर से ना थोड़ी सी दिक्कत होती है क्योंकि वॉइस क्लियर नहीं आती है इस ओर से। ओ हो, ये आग तो अभी भी फैलती जा रही है। इधर देखो नीचे जंगल में कितनी बड़ी आग लगी हुई है, बहुत ज़्यादा बड़ी है। देखो कौन आग लगा रहा होगा जंगल में। तो ऐसा कुछ सीन है बगीचे का जहाँ पे आके ज़्यादा खुशी हुई नहीं क्योंकि फ्लोरिंग ही अच्छे से नहीं हुई है। तो अभी थोड़ी देर में बगीचे घूम लेता हूँ और फिर निकलूँगा घर को क्योंकि बारिश लगभग होने ही वाली है। हो ही जाएगी शाम तक। अगर ना हुई तो अच्छी बात है, अगर हो गई तो बहुत बुरी बात है। तो फ़िलहाल इतना ही, अभी मैं घूम लेता हूँ बगीचे में घर को क्योंकि अब यहाँ पे रुकना बेवकूफ़ी होगी क्योंकि मौसम ना बहुत ख़राब हो गया है। ये देखो कितना काला हो गया है और अंधेरा हो गया है, मतलब काफ़ी अंधेरा हो गया है। और इसमें इतने फूल क्यों आए हुए हैं? इसमें अच्छे फूल आए हुए हैं क्योंकि इसकी कटिंग अच्छे तरीके से हुई है, शायद इसलिए हो सकता है। तो मैं भी निकलता हूँ फटाफट से घर, बारिश होने से पहले घर पहुँच जाता हूँ। तो मैं आ चुका हूँ घर पे और बाहर हो गया अंधेरा, मतलब तेलगा से आया फिर घूमने निकल गया, पता नहीं क्या क्या काम किए, कहाँ गए कहाँ घूमे। तो अभी पहुँच चुका हूँ घर पे। अब जाते हैं अंदर किचन की तरफ और करते खाने का इंतज़ार। मैं आ गया हूँ अपने रूम पे और डिनर वगैरह सारी चीज़ें हो चुकी है कंप्लीट। अब मुझे करना है रेस्ट क्योंकि आज पूरा दिन मैंने रेस्ट ही नहीं किया है। मैं पूरा दिन इधर उधर भाग रहा था, काम कर रहे थे आज भी, मतलब ये है। तो इस ब्लॉग में इतना ही। इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ब्लॉग बहुत पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और अगर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।